तो आज यहाँ मसला हो गया जब बेबी कोकाटेल्स की डाइट खत्म हो गई। लेकिन यहाँ कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिन्हें उनके पेरेंट्स फीड करवाते हैं। तो इनके लिए मैंने कुछ अंडों को बॉईल कर लिया। इन्हें अच्छे से मैश करने के बाद इसमें ब्रेड भी मैश कर लिया। अब यही सॉफ्ट फूड मैंने इन सारे पेयर्स को रख दिया। लेकिन अब भी वो वाले बच्चे तो भूखे ही हैं जिन्हें मैं फीड करवाता हूँ। तो इसीलिए मैंने बाइक पकड़ी और जल्दी से पहुंच गया बर्ड्स वाली शॉप पर। यहाँ पहुंचकर जल्दी से मैंने दुकानदार से फीड निकलवा ली। अब फीड लेकर घर वापिस आया और जल्दी से बच्चों को फीड करवा दी। ये था आज का मिनी व्लॉग। पसंद आया हो तो इसे लाइक लाजमी कर ले।